Assalamu alaikum dear students, today I am going to discuss here IT graph. Okay dear students, again dear in current electricity. Dear students, I have discussed in my previous topic QT graph and I solved some numericals related to the graphs. But today dear students, I will discuss here IT graph and its importance. Okay, very nice. Let us start here our topic with the first question of the today's topic. Okay, very nice. So, dear students, मैंने यहाँ लिखा आज का पहला question like this. If current is flowing through a wire according to this graph, beta IC graph, see dear. ये यहाँ current okay here along y axis और beta यहाँ है x axis की तरफ मैंने time ले लिया in seconds, ठीक है ना? यहाँ बेटे ये ओरिजिन है, ठीक है ना? यहाँ ग्राफ ऐसे है, ऐसे आ रहा है ग्राफ. ओके यहाँ ऐसे बेटा देखो, हेयर इट इज ओरिजिन एंड हेयर दिस करंट इज 20 एम्पियर. मान लीजिए कि यहाँ 20 एम्पियर है और बेटा मान लीजिए कि यहाँ पॉइंट कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस करंट हेयर इज टी इज इक्वल टू 5 सेकंड, ठीक है ना? और यहाँ टी है 10 सेकंड यहाँ इस पॉइंट पर. मान लीजिए कि ये ओ पॉइंट है, ये ए है और बेटा ये बी पॉइंट है, ठीक है ना? And this axis is current axis, and dear student is this is time axis. So time axis is along x axis, and dear student is current axis is along y axis. But keep in mind, current here is in amperes, and time t is here in seconds. देखो बेटे क्या है? अगर किसी वायर या किसी कंडक्टर में करंट ऐसे जा रही है according to time, ठीक है ना? If current is actually, if current is provided, if current through a conductor, if current through a conductor is plotted with respect to time as shown in figure, is plotted as shown in figure, as shown in figure, ठीक है ना? फिगर में सब कुछ दिया गया है. Then find, मुझे मालूम क्या करना है? Then find. Then find, बेटा पहला दो क्वेश्चन है यहाँ. Find, पहली बात, find net charge, net amount of charge, net amount of charge through any cross section of it, through any cross section of it, that is of this conductor, through any cross section of it, in, लेकिन कहां से कहां तक? From 0 to 10 सेकंड निकालना है. 0 to 10 सेकंड पहला क्वेश्चन, 0 to 10 सेकंड. और दूसरी बात क्या निकालनी है? दूसरा पॉइंट, एवरेज करंट, एवरेज करंट, एवरेज इलेक्ट्रिक करंट ज्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल, ज्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल. लेकिन टाइम इंटरवल कहता है ज्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल दैट इज हियर फ्रॉम 0 to 10 सेकंड, ठीक है ना? देखो बेटे क्या क्वेश्चन ऐसी है. If current in a conductor or in a wire varies according to this graph with respect to time from 0 to 10 seconds as shown in the figure, clear? Here corresponding to point A 20 ampere and corresponding to A time is t is 5 seconds and here again this point B is having 10 seconds here. So that means here is 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8, 9 and 10 seconds. Here current is 1 ampere, 2, 3, 4, 5 and up to 20 corresponding to point A here. So IT graph, according to this graph, the current is passing through a wire. लेकिन हमको क्या बताना है? Then we have to find net amount of charge. Net amount of charge through any cross section of it. ये है conductor बेटा, देखो ये है conductor here. It is a conductor. इस conductor में according to this current vary हो रही है, ठीक है ना? And what we have to find? We have to find current through any cross section of it. नहीं, charge. Net charge बताने क्यों net through any cross section of it. Through any cross, लेकिन कहां से कहां तक? From 0 to time 10 second. 0 to t second में कितनी net charge cross हो रही है through any cross section of this conductor? We have to find this. और मीन टाइम व्हाट इज आई एवरेज? दूसरा पॉइंट क्या है? आई एवरेज निकालनी है इस क्रॉस सेक्शन में, दैट इज करंट चार्ज पर यूनिट टाइम, नेट चार्ज पर यूनिट टाइम निकालनी है.
through this cross section, because current here is changing. From this to this, it is increasing with respect to time, but here from A to B, it is decreasing. So average is to find the total, that is total current, total amount of, total amount of charge divided by total time interval. ठीक है ना, देखो बेटे के यहां से यहां तक करंट इंक्रीज हो रही है, बेटा यहां से यहां तक करंट डिक्रीज हो रही है, लेकिन हमें इस करंट का एवरेज निकालना है कितने टाइम है, 0 टू 10 सेकंड्स, ये है क्वेश्चन। और 0 टू 5 सेकंड्स इंक्रीज, 5 टू 10 सेकंड्स डिक्रीज, लेकिन हमें 0 टू 10 सेकंड में एवरेज वैल्यू ऑफ करंट निकालना है, क्योंकि करंट वैरी हो रही है, इनिशियली इट इज इंक्रीजिंग देन इट इज डिक्रीजिंग। तो इसका क्या निकालना है, एवरेज, दैट इज माय सेकंड क्वेश्चन। क्या है मेरा ये सेकंड क्वेश्चन, देखो बेटा, ठीक है, आप इसका देखो क्या है आप आंसर, सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन, सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन, देखो बेटा क्या, सी डी वी नो, बेटा दो तरीके इसको, इसका जो है ना बेटा नेट चार्ज निकालने के लिए दो तरीके हैं। एक तरीका है कि वी कैन यूज हियर डायरेक्ट मैथमेटिक्स, एंड सेकेंड मेथड इज दैट वी कैन यूज हियर आईटी ग्राफ, इंपॉर्टेंस ऑफ आईटी ग्राफ, ठीक है ना। दो तरीके निकालने हैं करंट, देखो बेटा एक तरीका क्या है, मैथमेटिकली क्या है, लेकिन वो नहीं करेंगे हम, इसकी इंपॉर्टेंस, क्योंकि ग्राफ हम उसका वी आर डीलिंग हियर विद द ग्राफ, उसको ज्यादा यहां डायरेक्ट इन मैथमेटिक्स नहीं करना है। देखो बेटा क्या है, डायरेक्ट मैथमेटिक्स क्या है सॉल्यूशन, वी नो बेटा आई किसकी बात है, डी क्यू बाई डी टी, दैट इज इंस्टेंटेनियस करंट एट इंस्टेंट ऑफ टाइम इज डी क्यू बाई डी टी। देखो बेटा वी नो डिवाइड दिस बाय वन, तो यहां इसको इसके साथ जरा करो और इसको इसके साथ, तो देयरफॉर डी क्यू किसके बराबर आएगा, यह डायरेक्ट मैथड, डायरेक्ट मेथड है बेटा, डी क्यू वन इज आर डी क्यू और आई इंटू डी डी क्या है, आई डी टी, ठीक है ना। बट हमें नेट अमाउंट ऑफ चार्ज करनी है, कहां से कहां तक, 0 टू 10 सेकंड, तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स फ्रॉम, कहां से कहां तक, फ्रॉम टाइम टी इज इक्वल टू 0 टू 10 सेकंड्स। देखो बेटा यहां भी इंटीग्रेशन, यहां भी बेटा लगाएंगे इंटीग्रेशन डी क्यू, और बेटा यहां भी इंटीग्रेशन लगाएंगे आई डी टी, लेकिन कहां से कहां तक, 0 टू 10 सेकंड। तो डी क्यू क्या आएगी, क्यू नेट आएगी, क्रॉसिंग थ्रू दिस क्रॉस सेक्शन इज इक्वल टू बेटा यहां 0 टू 10 आई डी टी, 0 टू 10 बेटा क्या है, 0 टू 10 आई डी टी, ये डायरेक्ट मेथड, ऐसी भी डायरेक्ट मेथड है बेटा। ये यहां कितने इंटर, देखो बेटा इसके लिए मैथमेटिक्स निकालना है, इक्वेशन निकालनी है, एक इक्वेशन इसके लिए, दूसरी इक्वेशन इसके लिए, फिर वो इक्वेशन यहां आई की इक्वेशन निकली है, आई की इक्वेशन निकली है यहां, एंड फिर वो कैलकुलेट, फिर कैलकुलेट करेंगे क्यू नेट, लेकिन वो नहीं करना है यहां, वो नहीं करेंगे, वो भी बताएंगे लेकिन इस वक्त नहीं करना, क्योंकि हमें वी आर डीलिंग हियर विद द ग्राफ्स, वी आर डीलिंग विद द ग्राफ्स। तो दूसरा तरीका क्या, ये एक तरीका छोड़ दो इसको, ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे यहां। देखो बेटा हमको क्या करना है, हम इसको निकालेंगे ऐसे बेटा, देखो क्या है, ये साफ करेंगे, हाँ सर कर लो सर, देखो बेटा क्या निकाले, किस तरीके से निकालेंगे इसको, ग्राफ मेथड के जरिए से निकालेंगे, ग्राफ तरीके से निकालेंगे, करेंगे साफ, इजी तरीके, शॉर्ट ट्रिक से निकालेंगे, ये भी इसका भी ग्राफ बनेगा लेकिन थोड़ा टिपिकल बनेगा, लेकिन हम शॉर्ट ट्रिक से इसको सॉल्व करेंगे, शॉर्ट ट्रिक से। देखो बेटा सॉल्यूशन क्या है, ये याद रखना, एरिया अंडर आईटी ग्राफ गिव्स नेट चार्ज, ठीक है ना, ये याद रखो, एरिया अंडर इंपॉर्टेंस ऑफ आई डी ग्राफ, इंपॉर्टेंस ऑफ आई डी ग्राफ क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ आई, इंपॉर्टेंस ऑफ आई टी ग्राफ, आई टी ग्राफ, आई टी ग्राफ की इंपॉर्टेंस क्या है बेटा, देखो क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ आई टी ग्राफ यह है कि क्यू नेट, द टोटल नेट चार्ज पासिंग थ्रू ए क्रॉस सेक्शन ऑफ ए कंडक्टर इज इक्वल टू एरिया अंडर आई टी ग्राफ, एरिया अंडर बेटा क्या लिखा मैंने, एरिया अंडर आई टी ग्राफ दैट इट एनक्लोजेस किसके साथ एनक्लोज करता है, दैट इट एनक्लोजेस विद किसके साथ, विद टाइम एक्सिस इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम, विद टाइम एक्सिस इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम, इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम, यह है इंपॉर्टेंस, इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम, लेकिन इंटरवल कितना है टाइम का, यहां 0 टू 10 सेकंड्स, इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम, यह है बेटा इंपॉर्टेंस। तो व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ आई टी ग्राफ, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर, इंपॉर्टेंस ऑफ आई टी ग्राफ, सिग्निफिकेंस ऑफ आई टी ग्राफ इज दैट क्यू नेट, ये क्या देता है, क्यू नेट किसके बारे में, इसमें एरिया अंडर आई टी ग्राफ, एरिया अंडर ये है आई टी ग्राफ, यहां से यहां तक, यहां से ये आई टी ग्राफ है, द एरिया दैट इज अंडर इट विद टाइम एक्सिस इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम गिव्स नेट चार्ज, गिव्स नेट चार्ज।
तो ही निकालना है ना पहला क्वेश्चन। फाइनाइट अमाउंट ऑफ चार्ज थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ ए कंडक्टर फ्रॉम 0 टू 10 सेकंड्स, वो किसके बराबर, ग्राफ के लिए वो किसके बराबर है, आई डी ग्राफ, द एरिया अंडर आई डी ग्राफ दैट इट एनक्लोजेस विद द टाइम एक्सिस इन अ गिवन इंटरवल ऑफ टाइम गिव्स नेट अमाउंट ऑफ चार्ज पासिंग थ्रू दिस कंडक्टर 0 टू 10 सेकंड्स, दिस इज रियलिटी बट दिस इज इट्स ग्राफ। ओके देखो बेटा क्या है, ये लिखा आपने, हाँ लिख लो अच्छे तरीके से लिख लो बेटा, देखो क्या है, आप इसको डिस्कस करेंगे, यहां ये सॉल्व करेंगे। लिखा बेटा आपने, ये लिखा क्वेश्चन लिख लो। ओके देखो बेटा, सी डियर, अब यहां पहले क्या, देखो बेटा यहां भी लिखेंगे, हमें निकाल लिया है क्यू नेट कहां से कहां तक, यहां भी लिखेंगे फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स, और बेटा दूसरा है ये कि हमें आई एवरेज मालूम करनी है फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स, ये क्वेश्चन है हमारे, ये यहां जो मैंने लिखे थे। अब सॉल्यूशन, यहां सॉल्यूशन क्या आएगा बेटा, देखो क्यू नेट किसके बराबर होती है, क्यू नेट वी नो, अब मुझे हमें पता है क्योंकि इंपॉर्टेंस हमको पता चले, क्यू नेट किसके बराबर आएगा, क्यू नेट दैट इज एरिया अंडर आई डी ग्राफ दैट इट एनक्लोज विद टाइम एक्सिस इन अ गिवन इंटरवल ऑफ टाइम, तो बेटा ये एरिया कहते हैं क्यू नेट, हियर इट इज एरिया ऑफ, किसका एरिया, एरिया ऑफ ट्रायंगल ओ ए बी, ओ ए बी बिकॉज एरिया दैट इज द एरिया विच दिस आई टी ग्राफ एनक्लोजेस विद टाइम एक्सिस फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स, तो क्यू नेट किसके बराबर आएगी, यहां फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स दैट इज एरिया अंडर दिस आई टी ग्राफ विद टाइम एक्सिस दैट इज एरिया ऑफ ट्रायंगल ओ ए बी, आप निकालना आएगा, अरे आसान है, यही 20 है, ये 20, ओके वेरी नाइस, दिस इज 20 एम्पियर, देखो बेटा क्या है, अब आसान, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या है, दैट इज 1/2 इंटू बेस, बेस इंटू ऑल्टीट्यूड, बेस क्या है बेटा, दैट इज ओ बी, वो किसके बारे में, यहां से यहां तक दैट इज 10 सेकंड्स, इंटू ऑल्टीट्यूड कितना है यहां से यहां तक बेटा, दैट इज 20 एम्पियर, 20 एम्पियर, ओके वेरी नाइस, 2 1s are 2, 2 5s are 10, तो बेटा यहां 5 सेकेंड इंटू 20 एम्पियर एंड दैट कम्स आउट टू बी 5 0 0, 5 2s are 10 सेकेंड एम्पियर एंड सेकेंड एम्पियर इज कूलम, तो 100 कूलम, कितने कोलम, 100 कोलम, देयरफॉर क्यू नेट कितना है, क्यू नेट बेटा, क्यू नेट हियर इज 100 कोलम्स, ओके वेरी नाइस, देखो बेटा क्या यहां इस कंडक्टर में एनी क्रॉस सेक्शन में कितनी क्रॉस हो रही है, क्यू नेट यहां क्रॉस, जो क्यू नेट यहां क्रॉस हो रही है फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स, वो कितने है बेटा, 100 कोलम्स, याद रहा कितने 100 कोलम्बस इस क्रॉस सेक्शन में क्रॉस कर रहे हैं फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स, दैट इज रियलिटी एंड दिस वाज, दिस आई एक्सप्लेन इट इन टर्म्स ऑफ आईटी ग्राफ एंड इंपॉर्टेंस ऑफ आईटी ग्राफ इज दैट द एरिया एनक्लोज्ड बाय दिस ग्राफ विद द टाइम एक्सिस गिव अस चार्ज, याद रखना जमाने बेटा, ओके ओके आई समझे बात, हाँ सर आई बात समझ, लिख लो आपके निकाल रहे, आप दूसरा पॉइंट है क्यू नेट तो निकाला फ्रॉम 0 to 10, अब आई एवरेज निकालनी है 0 to 10 सेकंड्स, आई एवरेज किसके बारे में आएगा बेटा, आसान है यहां लिखेंगे, ये आप सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे, देखो बेटा सी डियर, नाउ सेकंड पार्ट हियर इज हमको निकालनी है आई एवरेज, तो बेटा आई एवरेज इज टोटल चार्ज ज्यूरिंग टाइम इंटरवल 0 to t दैट इज क्यू डेल क्यू बाय डेल टी, लेकिन डेल क्यों क्या है, नेट चार्ज कितनी है वो 100 कोलम्बस, लेकिन कहां से कहां तक 0 to 10 सेकंड्स, तो यहां 10 लिखेंगे, तो बेटा यहां 0 0 कैंसिल, तो 10 कोलम पर सेकंड है यहां, दैट इज एम्पियर, तो क्या आ गया एवरेज 10 एम्पियर, ओके वेरी नाइस, तो व्हाट इज द एवरेज करंट दैट इज पासिंग थ्रू इट फ्रॉम 0 to 10 सेकंड्स, एवरेज करंट कितनी है 10 एम्पियर, दैट इज पर सेकंड कितनी चार्ज एवरेज, यहां कितनी चार्ज पर सेकंड क्रॉस हो रहे हैं, दैट इज 10 एम्पियर, ओके वेरी नाइस, क्योंकि जब भी करंट की बात आ रही है तो पर सेकंड, लेकिन जब चार्ज की बात आ रही है तो सेकंड वेकंड की नहीं, तो सीधे टाइम एनी टाइम, बट जब करंट की बात है तो पर सेकंड, एक सेकंड की बात, एक सेकंड की बात आ रही है इस वक्त, तो चार्ज फ्लोइंग पर सेकंड कितनी है, एवरेज कितनी है, दैट इज 10 एम्पियर, लेकिन 0 to 10 सेकंड में कितनी चार्ज, नेट नेट चार्ज यहां क्रॉस हो रही है, दैट इज 100 कोलम, ओके आई वाज, करंट की बात आएगी तो पर यूनिट टाइम लिखना, पर सेकंड लिखना, ओके वेरी नाइस, एक सेकंड में 10 एम्पियर यहां क्रॉस हो रहा है, लेकिन 10 सेकंड में कितने क्रॉस हो रहे हैं, 100, बिकॉज एक सेकंड में 10, 10 में 10 टेंस और 100, ऐसी भी आपको समझ में आएगा, ओके वेरी नाइस, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिख लो बेटा, करेंगे साफ, हाँ सर कर लो साफ, लिख लिया बेटा, हाँ नाउ आई एम प्रोसीडिंग टुवर्ड्स क्वेश्चन नंबर सेकंड अगेन रिलेटेड टू आई टी ग्राफ so as to have clear concept about IT graph and it is important, serious
ये साफ करेंगे? हाँ सर कर लो साफ, हमको समझ में आया, सब कुछ समझ में आया। ओके वेरी नाइस, देखो देखो बेटे क्या है, देखो क्या है। नाउ सेकंड क्वेश्चन इज लाइक दिस, क्वेश्चन नंबर टू, अगेन इट इज आईटी ग्राफ, अगेन आईटी ग्राफ। बेटा ऐसे मैंने लिखा एक, ऐसे बेटा देखो ये है, ऐसे यहां बेटा ऐसे लिखा है, ये यहां ये आई मैंने वाई एक्सिस की तरफ और टी मैंने एक्स एक्सिस की तरफ, टी इज इन सेकंडर्स एंड आई इज इन एम्पियर्स, यहां प्लस आई और बेटे यहां माइनस आई, अगेन इट इज इन एम्पियर्स। ओके वेरी नाइस, देखो बेटा क्या यहां 2 सेकंड, यहां 4 सेकंड, यहां बेटा 6 सेकंड, यहां बेटा 8 सेकंड, थोड़ा बढ़ाएंगे थोड़ा, यहां ये क्या है, ये टी एक्सिस है, टी एक्सिस इन सेकंडर्स। तो यहां करंट है, करंट इन एम्पियर्स। लेट्स मान लीजिए कि बेटा यहां ए 50 है, here it is positive upwards and here it is negative downwards, तो ये ऑरिजिन है। टाइम तो नेगेटिव नहीं हो सकता, टाइम इज ऑलवेज पॉजिटिव, यहां से स्टार्ट करेंगे तो ये बेटा ऑरिजिन है। क्या है बेटा ऑरिजिन, देखो क्या ग्राफ ऐसी है, देखो देखो बेटा ग्राफ है, ऐसी ग्राफ है, नहीं नहीं ग्राफ ऐसी बनाएंगे बेटा, देखो बेटा ग्राफ कैसे, यहां ग्राफ बेटा ऐसी बनाएंगे, ऐसी ग्राफ है, सीडीएर थोड़ा बड़ा बनाएंगे आपकी खातिर, थोड़ा बड़ा बनाएंगे बेटा, थोड़ा बड़ा बनाएंगे, थोड़ा थोड़ा बड़ा बनाएंगे। ये ऐसे है बेटा, देखो यहां मैंने ये 2 है, 2 सेकंड्स और बेटे यहां 4 और बेटे यहां 6 और बेटे यहां 8, लेकिन ये कौन सी एक्सिस है, ये टाइम एक्सिस इन सेकंड्स। देखो बेटा क्या, थोड़ा बड़ा बनाएंगे, डायग्राम बड़ी बनाएंगे, बड़ी डायग्राम से क्लैरिटी आ जाएगी साफ। यहां बेटा ऐसे, यहां ऐसे, यहां बेटा कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस पॉइंट हेयर इट इज 50 एम्पियर्स, लेकिन पॉजिटिव, ठीक है ना। और कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस पॉइंट हेयर बेटा, यहां ये -50 है, -50 एम्पियर्स, याद रखा, ठीक है ना बेटा। हाँ ये ग्राफ, इफ करंट इज प्लॉटेड लाइक दिस एंड करंट इज पासिंग थ्रू ए कंडक्टर लाइक दिस, देन वी हैव, यहां लिखेंगे बेटा, इफ करंट इज पासिंग थ्रो ए वायर एज शोन इन द ग्राफ, थ्रो ए वायर एज शोन इन द ग्राफ, अगर किसी कंडक्टर में करंट ऐसे वेरी हो रही है विद रेस्पेक्ट टू टाइम एंड इज पासिंग थ्रू ए कंडक्टर, हमें क्या करना है, फाइंड यहां, फाइंड पहले क्या कर, फाइंड नेट चार्ज, फाइंड नेट अमाउंट ऑफ चार्ज, चार्ज थ्रो एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ इट, थ्रो एनी क्रॉस सेक्शन इन, कहां से कहां था, फ्रॉम 0 to 6 seconds, फ्रॉम 0 to, बेटा ये 6 है यहां, फ्रॉम 0 to 6 seconds, समझ लो बेटा क्या है, क्वेश्चन ही है, ये क्वेश्चन है, अगर किसी कंडक्टर में करंट ऐसे वेरी हो रही है, दैट इज करंट इज प्लॉटेड लाइक दिस विद रेस्पेक्ट टू टाइम थ्रू एनी कंडक्टर, थ्रू एनी वायर, देयर फाइंड नेट चार्ज थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ इट, ऑफ द कंडक्टर, लेकिन कहां से कहां तक, फ्रॉम 0 to 6 seconds, क्या निकालना है, क्यू नेट, नेट चार्ज निकालने, ये ऐसी क्वेश्चन है। देखो बेटा ये है कंडक्टर, अगर इस कंडक्टर में करंट जो है ना वो वेरी हो रही है विद रेस्पेक्ट टू टाइम अकॉर्डिंग टू दिस, ये करंट पास हो रही है किसी कंडक्टर में और वेरी हो रही है करंट विद रेस्पेक्ट टू टाइम अकॉर्डिंग टू दिस, हमें मालूम करना है कि नेट चार्ज थ्रो एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ दिस कंडक्टर, लेकिन कहां से कहां तक, टी इज इक्वल टू 0 to t is equal to 10 seconds, तो यहां से यहां तक मालूम करना है कितनी चार्ज फिर किसी क्रॉस सेक्शन में पास हो रही है फ्रॉम 0 to 6, नॉट 10, इट इज 0 to 6 seconds, 0 to 6 seconds, बिकॉज ग्राफ तो यहां से यहां तक है, यहां से यहां तक 4 seconds का ग्राफ है और यहां से यहां तक 4 to 6 seconds का ग्राफ है, यहां से यहां तक। ओके वेरी नाइस, आप देखो तमाशा बेटा। Now there are 2 ways to solve it. One is direct mathematics, that is I is equal to dQ by dt. वो नहीं करेंगे. dQ is equal to, जैसे बेटा मैंने पहले क्वेश्चन में बताया आपको,
जैसे कि ये है आर इज इक्वल टू डी क्यू बाई डी टी, एक तरीके ये निकाले हैं कि डी क्यू यहाँ इसको इसके साथ फिर डी क्यू करते हैं आई डी टी, ठीक है ना बेटा। तो यहाँ इंटीग्रेशन यहाँ भी यहाँ डी जीरो टी, लेकिन यहाँ ये इक्वेशन निकाले पहले इसके लिए अलायदा इक्वेशन, इसके लिए अलायदा इक्वेशन, ठीक है ना। तो इसके लिए थोड़ा मैथमेटिक्स करना है, लेकिन हम कोई मैथमेटिकली ज्यादा नहीं करें, कोई ज्यादा ग्राफिकली करना और आसान तरीके से करना है भाई, ट्रिक्स यूजिंग ट्रिक्स। ये भी यहाँ भी ग्राफ यूज होगा लेकिन थोड़ा टफ है, लिटिल बिट टफ। तो हम शॉर्ट तरीके से कैसे करेंगे, शॉर्ट तरीके, शॉर्ट तरीका क्या है कि इंपॉर्टेंस ऑफ आईटी ग्राफ इज दैट द एरिया दैट इट एनक्लोजेस विद टाइम एक्सिस गिव्स हियर नेट अमाउंट ऑफ चार्ज इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम। ओके देखो बेटा क्या है, बेटा वी नो क्या है सॉल्यूशन, यहां सॉल्यूशन लिखेंगे बेटा इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहां लिखेंगे, क्या सॉल्यूशन वी नो, क्या पता है बेटा हमको, क्या पता है, व्हाट वी नो, क्यू नेट द नेट अमाउंट ऑफ चार्ज पासिंग थ्रू दिस इज गिवन बाय द एरिया अंडर आई टी ग्राफ ड्यूरिंग टाइम 60 to 60 seconds। सो क्यू नेट किसके बारे में, एरिया अंडर, एरिया अंडर बेटा अगेन लिखेंगे आई टी ग्राफ, एरिया अंडर आई टी ग्राफ विद किस एक्सिस के साथ, विद टाइम एक्सिस फ्रॉम कहां से कहां तक, फ्रॉम जीरो टू बेटा 0 to 60 seconds, 0 to 60 seconds। ये है इंपॉर्टेंस ऑफ, वी नो इंपॉर्टेंस ऑफ आई टी ग्राफ क्या है, एरिया अंडर आई टी ग्राफ विद टाइम एक्सिस फ्रॉम 0 to 60 seconds क्या देता है हमको बेटा, क्यू नेट, नेट चार्ज फ्लोइंग थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ ए कंडक्टर। देखो बेटा क्या, अब ये तो आसान है, क्यू नेट क्या लिखेंगे, क्यू नेट तो एरिया अंदर पहले ये एरिया है, ये एरिया भी आएगा और फिर ये एरिया आएगा यहां से यहां तक, 0 to 4 seconds ये एरिया और 4 to 6 seconds ये एरिया, तो 0 to 6 seconds क्या एरिया का, ये एरिया प्लस ये एरिया। तो क्या लिखेंगे पहले, एरिया ऑफ ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल है, ट्रायंगल ओ ए, मान लीजिए ए है और बी बी है और ये सी है और ये पॉइंट यहां सिक्स जो है ना, 6 seconds, ये डी पॉइंट है। एरिया ऑफ ट्रायंगल ओ ए बी, ओ ए बी, ओ ए बी प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल, ये बेटा ओ ए बी है, ओ ए बी इस ट्रायंगल का एरिया प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल बी सी डी और बी डी सी, देखो एरिया ऑफ ट्रायंगल बी डी सी, ठीक है ना। तो देयरफॉर बेटा यहां क्यू नेट लिखेंगे, क्यू नेट किसके बराबर आएगी, क्यू नेट ओके, एरिया ऑफ ट्रायंगल ओ ए बी इसका एरिया निकालो, दैट इज बेस 1/2 इंटू बेस इंटू आल्टीट्यूड, यह है आल्टीट्यूड, आल्टीट्यूड 50 है यहां से यहां तक 50 है, तो क्या करेंगे 1/2 इंटू बेस, बेस कितनी है यहां से यहां तक, दैट इज 4 seconds, 4 seconds इंटू आल्टीट्यूड कितना है यहां से यहां तक, दैट इज 50 एम्पियर, 50 A, ठीक है ना। प्लस लिखेंगे इस एरिया ऑफ ट्रायंगल बी डी सी, बी डी सी ये भी राइट ट्रायंगल है, यहां ये राइट ट्रायंगल, ये राइट ट्रायंगल नहीं था, तो यहां का क्या लिखेंगे 1/2 इंटू बेस, बेस कितनी है यहां से यहां तक, दैट इज 6 - 4, दैट इज 2 seconds इंटू यहां ये आल्टीट्यूड है, आल्टीट्यूड कितना है यहां बेटा, ये 50 है यहां से यहां तक, कितना है 50, लेकिन -50 लिखेंगे, नेगेटिव डायरेक्शन करंट इज इन अपोजिट डायरेक्शन, तो -50 A लिखेंगे। ओके वेरी नाइस, ठीक है बेटा ये सॉल्व करेंगे, हाँ सर कर लो सॉल्व, यहां लिखेंगे क्या है, क्यू नेट, क्यू नेट इज एरिया ऑफ ट्रायंगल दिस ट्रायंगल बिकॉज दिस इज द एरिया एनक्लोज्ड बाय द ग्राफ बाय आईटी ग्राफ विद दिस फ्रॉम 0 to 4 एंड दिस एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल इज द एरिया एनक्लोज्ड बाय आईटी ग्राफ फ्रॉम 4 to 6 seconds विद टाइम एक्सिस। ओके वेरी नाइस, देखो बेटा लिख लिया, लिखो यहां लिखेंगे, देखो बेटा क्या यहां लिखेंगे आप, देखो बेटा क्या ये तो क्वेश्चन है हमारा ऐसी, देखो बेटा क्या है, तो बेटा यहां ऐसे क्यू नेट किसके बराबर, यहां क्यू नेट लिखेंगे, क्यू नेट किसके बराबर है, क्यू नेट इज इक्वल टू एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल, 2 × 2 = 4, तो बेटा 2 × 50 कितना आएगा, 100 सेकेंड एम्पियर, हाँ ये बेटा 2 and 2 gets cancelled, तो ये आया -50, क्या आया -50 seconds into ampere, लेकिन बेटा second into ampere होता है चार्ज, तो बेटा ये किसकी क्यू नेट, therefore क्यू नेट किसके बराबर आएगा, क्यू नेट दैट इज 100 seconds into ampere is coulomb, -50 seconds into ampere is coulomb, ठीक है ना, तो कितनी आई क्यू नेट, 100 coulomb -50 coulomb, तो बेटा ये +50 coulomb, therefore क्यू नेट किसके बराबर आई, क्यू नेट, ओके वेरी नाइस, क्यू नेट हियर इज 50 coulomb, तो कितनी चार्ज पास हो रही है थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ ए कंडक्टर, 50 coulomb, कितनी 50 coulomb, ओके वेरी नाइस, ये पास आई समझ में, देखो बेटा ये समझ आएगी यहां पे,
ये साफ करेंगे, सरल कर लो साफ ही, ये साफ कर लो, ये हमने लिख लिया सर। ओके ये लिख लिया हमने, देखो बेटे क्या, देखो क्या है यहां, इसका मतलब क्या है। अगर ये कंडक्टर है बेटा, दिस इज कंडक्टर हियर, ओके वेरी नाइस, एंड दिस इज एनी ऑफ इट इज क्रॉस सेक्शन हियर, तो इसमें कितनी चार्ज पास हो रही है, क्यू नेट कितनी हो रही है पास, क्यू नेट दैट इज प्लस सी इतनी को, लेकिन कहां से कहां तक, फ्रॉम जीरो टू सिक्स सेकेंड, टाइम जीरो टू सिक्स सेकेंड में कितनी पास हो रही है चार्ज, प्लस 50 कोलम्स, 50 कोलम्स में पास हो रही है, ठीक है ना। लेकिन देख लो बेटे यहां, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करो, ये एक्चुअली है क्या, ये एक्चुअली ये है, पहले चार सेकंड में कितने कॉलम्स, 100 कॉलम्स, मान लीजिए कि पहले चार, फर्स्ट फोर सेकंड में जीरो टू फोर सेकंड, ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव यहां चार्ज आ रही है, पॉजिटिव चार्ज मीन्स इट इज टुवर्ड्स राइट, लेट्स से इट इज प्लस प्लस हियर प्लस 100 कॉलम्स, कितने सेकंड में, पहले फोर सेकंड जीरो टू फोर, लेकिन फिर फोर टू सिक्स सेकंड में कितने माइनस 50 को, वो यहां आ रहे हैं, वो यहां जहां आ रहे हैं बेटा, ऐसे माइनस 50 कोलम्स, तो नेट चार्ज क्या है फ्रॉम जीरो टू सिक्स सेकंड, नेट नेट इज 100 माइनस 50, पहले चार सेकंड में इधर करंट, किधर कोलम्स, 100 कोलम्स जा रहे हैं इधर, लेकिन अगले दो सेकंड में यहां यहां वापस आ रहे हैं क्या, 50 कोलम्स, इसलिए माइनस लिखा, तो नेट क्या आ गई, 100 माइनस 50, 100 माइनस 50 तो 50, दैट इज हियर 50 नेट, कुछ आई बात समझ में, थोड़ा समझ लो, ये मैंने क्वेश्चन खत्म किया है बेटा, मैंने क्वेश्चन तो सॉल्व किया लेकिन आपको समझाता हूं, ऐसे समझने से हर कोई क्वेश्चन समझ में आएगा, बेसिक्स क्लियर होना बेटा जरूरी है। क्या मैंने कहा, पहले चार सेकंड में यहां कितने कॉलम्स, 100 कॉलम्स जीरो टू फोर सेकंड, लेकिन अगले दो सेकंड में चार फोर टू सिक्स सेकंड दैट इज माइनस टू सेकंड, ये कितनी वापस आई, माइनस 50, तो जीरो टू टेन सेकंड, जीरो टू सिक्स सेकंड में कितनी आ गई, 100, यहां 100 लेकिन माइनस, ये अपोजिट डायरेक्शन में माइनस हो गई, 50 तो 50, तो नेट आ गई यहां, यहां क्योंकि नेट है ना ज्यादा, यहां ही है तो नेट 50, कहां से कहां तक, जीरो टू सिक्स सेकंड, ये समझ लो, बहुत अच्छा क्वेश्चन, ओके वेरी नाइस, लिख लो, ओके वेरी नाइस, लिख लो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी को पढ़ाएंगे, इसी को मॉडिफाई करेंगे, देखो बेटा लिख लिया, हाँ सर लिख लिया, देखो आप इसको मॉडिफाई करेंगे, समझाएंगे, ये क्यों मैंने लिख लिया, ये समझ लो, ये समझ लो, थोड़ा समझने की चीज है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड, लेकिन मॉडिफिकेशन ऑफ क्वेश्चन नंबर थ्री, बिल्कुल सेम ही क्वेश्चन, बिल्कुल एग्जैक्टली यही सेम क्वेश्चन। अगर करंट ऐसे है बेटा, ये है यहां जी टू, ये बेटा यहां है फोर, और बेटा यहां है सिक्स, और बेटा यहां है एट, ओके ये एट है, एंड हेयर करंट इज टाइम इज इन सेकेंड, तो बेटे यहां दी गई है करंट दैट इज ऑल इज इन एम्पियर्स, ओके वेरी नाइस, यहां ऐसे जा रहे हैं, अगेन हियर इट इज जीरो, और बेटे यहां ये प्लस आई, और बेटे यहां माइनस आई, बट इन एम्पियर्स, ये ओरिजिन है, तो ये टाइम एक्सिस इज ऑलवेज पॉजिटिव। देखो बेटे क्या, यहां मैंने ऐसे ले लिया बेटा, ऐसे ग्राफ है, यहां 50 ये ले लो, अगेन अब मैंने थोड़ा बेटा यहां जो ग्राफ है इसको मैंने यहां मॉडिफाई किया, मॉडिफाइड हियर, ओके वेरी नाइस, आई टू देखो बेटे, ये मैंने अब मॉडिफाई किया, पहला क्वेश्चन था फ्रॉम जीरो टू सिक्स सेकेंड, लेकिन अब मैंने यहां क्या जीरो टू एट सेकेंड, मैंने ये थोड़ा मॉडिफाई किया है, पहला क्वेश्चन ये इतना ही था, यहां से यहां तक था, यहां से यहां तक था पहला क्वेश्चन, लेकिन बेटा मैंने अब इसको क्या किया, मैंने अब इसको मॉडिफाई किया, क्या किया, मॉडिफाई किया, ये टू सेकंड, ये बेटा फोर सेकंड, और बेटा ये सिक्स सेकंड, और बेटा यहां ये एट सेकंड, एट सेकंड, अब मैंने क्वेश्चन नंबर सेकंड को मॉडिफाई किया, एक और यहां बढ़ाया, एट सेकंड तक यहां किया, एट सेकंड, थोड़ा समझाना है कुछ बातें यहां, ठीक है, करेंगे सवाल, याद रखो बेटा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये अल्टरनेटिंग करंट में भी आपको काम आएगा, कहां काम आएगा, अल्टरनेटिंग करंट में भी काम आएगा, ठीक है ना, वहां से भी, फिर जब अल्टरनेटिंग करंट हम बेटा यहां व्हेन वी विल डील विद द अल्टरनेटिंग करंट, तो ये चीजें वहां भी काम आएगी, वहां भी काम आएगी, ठीक है ना, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करो। देखो बेटा, इफ करंट इज प्लॉटेड लाइक दिस, इफ करंट इज प्लॉटेड थ्रू अ वायर, इफ करंट इज प्लॉटेड थ्रू अ वायर लाइक दिस, वायर लाइक एज शोन इन ग्राफ, एज शोन इन ग्राफ, एज शोन इन ग्राफ, देन फाइंड, देन फाइंड, यहां लिखेंगे देन फाइंड,
देन फाइंड क्यू नेट नेट अमाउंट ऑफ चार्ज पासिंग थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन यार क्रॉसिंग थ्रू एनी पासिंग थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ इट थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ इट इन कितने सेकंड में 0 to 8 seconds पहला क्वेश्चन था 0 to 6 seconds लेकिन अब ये क्वेश्चन है 0 to 8 seconds 0 to 8 seconds अच्छा क्वेश्चन है ये 0 to 8 seconds देखो बेटे के अब इसका सॉल्यूशन मॉडिफाई किया क्वेश्चन नंबर 2 को और क्वेश्चन नंबर 3 इसमें कुछ बातें डिस्कस करूंगा और ताकि आपको क्लैरिटी आ जाएगी ठीक है ना देखो बेटे के सीरियस अब क्या है वीरो शॉर्ट तरीके से क्या बात है वीनो क्या पता है हमको एरिया अंडर आईटी ग्राफ दैट इट एनक्लोजेस विद टाइम एक्सिस गिव्स नेट अमाउंट ऑफ चार्ज पासिंग थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ ए कंडक्टर सपोज ये भी एक कंडक्टर है इसका एनी क्रॉस सेक्शन है तो करंट ऐसे इसमें वैरी हो रही है विद टाइम ऐसे जा रहे हैं इस कंडक्टर में लेकिन नेट चार्ज किसी क्रॉस सेक्शन में कितना मालूम करना है क्यों नेट मालूम करना है लेकिन कहां से कहां तक 0 to 8 seconds पहले क्वेश्चन में 0 to 6 seconds यही था लेकिन मैंने मॉडिफाई किया अब 0 to 8 seconds में निकाला है तो क्या है बेटा वीनो इंपॉर्टेंस क्या है आईटी ग्राफ की वीनो एरिया अंडर वीनो क्यू नेट किसी बात है क्यू नेट इज इक्वल टू एरिया अंडर आईटी ग्राफ With what axis? Area under IT graph with time axis. Area under IT graph with time axis during a given interval of time. During a given interval of time. Give us net charge. What is importance of IT graph? Is graph ki importance kya hai? The area that it encloses with time axis gives net charge passing through any cross section during this given interval of time. That's here from 0 to 8 seconds. 0 to, beta yahan kitne hai? 8 seconds. Theek hai na? Okay. Theek hai na? Very nice. Dekho ab kya hai? Dekho beta kya hai? Yahan discuss karenge. Likh lo. Ye likh liya? Importance likh li? Haan sir, humne likh li. Importance likh lo beta. Importance likh lo. Ye likh lo. Haan sir, likh li. Okay. देखो केविनो आप यहां लिखेंगे बेटा इसका सॉल्यूशन है इसका सॉल्यूशन हम करते हैं क्योंकि सॉल्यूशन में पहले मैंने लिखा है अब इसके बाद लिखेंगे ये दैट मींस क्यू नेट किसके बराबर है क्यू नेट इज इक्वल टू एरिया ऑफ किसका एरिया बेटा यहां लिखिए ओ ए बी सी डी यहां से किसका एरिया ऑफ ट्रायंगल किस ट्रायंगल का ट्रायंगल ओ ए बी प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल किस ट्रायंगल का बेटा बी सी डी दैट इज द एरिया एनक्लोज्ड बाय दिस विद टाइम एंड एरिया एनक्लोज्ड बाय दिस विद टाइम एक्सिस दैट इज एरिया एनक्लोज्ड ड्यूरिंग टाइम 0 टू 8 सेकंड्स इन अ गिवन इंटरवल ऑफ दैट दिस इज द इंटरवल ऑफ टाइम ओके तो एरिया क्या है एरिया ऑफ ट्रायंगल ओएबी बेटा दिस इज इक्वल टू 1/2 इंटू बेस यहां से यहां तक कितनी है दैट इज 0 to 4 seconds तो 4 seconds इंटू ऑल्टीट्यूड ये ऑल्टीट्यूड है बेटा यहां लेकिन यहां अगेन मैंने कहा ये 50 है ये प्लस 50 और बेटा यहां ये तो ये भूल गया था मैं यहां माइनस 50 है ये प्लस 50 है कि पहले मैंने कहा कि पहले क्वेश्चन को इससे पहले जो क्वेश्चन है इसी की मॉडिफिकेशन है प्लस 50 और ये क्या है माइनस 50 तो 1 यहां से यहां तक कितना है माइनस प्लस 50 तो 50 क्या बेटा लिखेंगे एम्पियर्स ओके वेरी नाइस प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल बीसीडी इसका क्या आएगा 1/2 इनटू बेस कितनी है यहां तक कितना है 8 - 4 दैट इज 4 seconds इनटू ऑल्टीट्यूड कितना है दैट इज माइनस 50 एम्पियर ठीक है ना ओके वेरी नाइस देखो बेटा क्या 2 - 2, 2 - 4 तो बेटा 200 तो 100 सी इनटू ए दैट इज कूलम सॉरी सेकंड सॉरी सेकेंड इंटू एम्पियर और बेटा प्लस 2 - 2, 2 - 4 तो ये माइनस है प्लस माइनस इज माइनस हियर एक्चुअली इट इज माइनस 200 - 2 - 5 - 10 तो ये 0 सेकेंड एम्पियर ठीक है ना तो डियर को यहां लिखेंगे क्यू नेट किसके बराबर आएगा क्यू नेट इज इक्वल टू 100 ये कूलम है सेकंड इंटू एम्पियर कूलम तो मैं लिखूंगा यहां 100 कूलम - 100 कूलम तो कितना आ गया बेटा ये और ये कैंसिल तो 0 तो नेट चार्ज क्या आ गई बेटा तो नेट चार्ज हियर इज 0 नेट चार्ज क्या आ गई 0 अरे इसमें कितनी नेट चार्ज है सेकंड में क्या हो रही है 0 अरे इसका मकसद क्या है करंट तो चल रही है करंट तो बह रही है अकॉर्डिंग टू दिस ग्राफ लेकिन नेट चार्ज क्यों 0 है व्हाई नेट चार्ज थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन इज 0
दैट इज योर द पॉइंट दैट वी हैव टू डिस्कस हियर. ओके वेरी नाइस. मैंने क्वेश्चन खत्म कर लिया, क्वेश्चन को मैंने खत्म करके नेट चार्ज किया है जीरो. इतना ही क्वेश्चन है. लेकिन समझ लो कहानी, समझ लो क्या है ये, क्या कह रहा है. देखो बेटा क्या इसका मतलब ये है कि पहले चार सेकंड में करंट कितनी कितना कितना इसमें इस क्रॉस सेक्शन पहले फर्स्ट फोर सेकंड यानी बेटा जीरो टू फोर सेकंड कितनी करंट यहां कितनी यहां चार्ज क्रॉस हो रही थी. चार्ज क्रॉस हो रही थी 100 कूलम तो वो मैंने पॉजिटिव डायरेक्शन में, दैट इज राइट इज पॉजिटिव. लेकिन अगले चार सेकंड में दैट इज फोर सेकंड टू एट सेकंड That means next four seconds में यहां ये चार्ज क्या आई वापस, बिल्कुल यहां अंदर पास हुई लेकिन यहां वापस आई, इसलिए जो वापस आई इसको मैंने कहा -100 कूलम्स ये वापस आई. तो क्या आई बेटा 0 to 8 seconds में, क्या आई 0 to 8 seconds में, क्योंकि पहले 4 seconds में 100 कूलम्स यहां लेकिन नेक्स्ट 4 seconds में 100 कूलम यहां. तो ड्यूरिंग 0 to 8 seconds में नेट चार्ज क्या आई यहां जीरो, बिकॉज 100 कूलम माइनस 100 कूलम जीरो. ये ऑल्टरनेटिंग करंट में हो रहा है, ऑल्टरनेटिंग करंट में कभी पहले यहां जा रही है करंट फिर वापस आ रही है करंट. तो पहले करंट इस डायरेक्शन में थी पहले 4 सेकंड में, लेकिन अगले 4 सेकंड में करंट वापस आई, जितनी चार्ज पहले 4 सेकंड में यहां आ गई क्रॉस हुई और इतनी चार्ज वापस आई क्रॉस हुई वापस नेक्स्ट 4 सेकंड. तो 0 to 8 seconds में कितना आया बेटा नेट अमाउंट ऑफ चार्ज क्रॉसिंग थ्रू दिस इज जीरो. ठीक है समझ लो, पहले 4 सेकंड में 100 कूलम पास हुई ये 100 कूलम, नेक्स्ट 4 सेकंड में 100 कूलम वापस आई, क्योंकि ग्राफ है ना ये पॉजिटिव है ये मान लो नेगेटिव चार्ज है ये वापस आई. तो नेट चार्ज क्या क्रॉस हुई 0 to 8 seconds बेटा दैट इज जीरो. लेकिन पहले 4 सेकंड में 100 कूलम, नेक्स्ट 4 सेकंड में 100 कूलम लेकिन वापस, तो 0 to 8 seconds क्या आ गया नेट दिस प्लस दिस दैट इज जीरो, दैट इज जीरो. ये आई बात समझ में, ये समझ लो. ओके सर हमको आई बात समझ में, ठीक है ना. ये ऑल्टरनेटिंग करंट में हो रहा है, कभी करंट यहां कभी करंट वापस, ऑल्टरनेटिंग करंट में हो रहा है ऐसा. एंड इसको ट्रेंगुलर वेव कहते हैं, वहां ट्रेंगुलर वेव कहते हैं इसको, ठीक है ना. लेकिन डिस्कस वहीं पर करेंगे. ओके वेरी नाइस, मजा आया. हाँ सर बहुत आसान आसान होती है फिजिक्स, लेकिन समझने की चीज है. करेंगे साफ बेटा, हाँ सर साफ करेंगे. देखो बेटा अब जबानी कहो, देखो बेटा जबानी कहो विद इन विदाउट यूजिंग पेन. एक क्वेश्चन आया था एग्जाम में, एक बार नीट में आया था. अगर बेटा ऐसे है ये, ऐसे ये है ये, ऑल्टरनेटिंग करंट ऐसे दिखाते हैं, चेंज हो रही है कंटिन्यूअसली एंड पीरियोडिकली विद रिस्पेक्ट टू टाइम दिखाएंगे, लेकिन इस वक्त सिर्फ ग्राफ ग्राफ के लिए ये डिस्कस करना है. या आई लिखा मैंने यहां टी लिखा, तो ये आई टी ग्राफ है, क्या है ये ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है. अगर बेटा यहां ये हाईएस्ट वैल्यू है इसका +5 और ये है इसका यहां बेटा -5 मैक्सिमम वैल्यू -5, लेकिन डाउनवर्ड्स यहां करंट पॉजिटिव यहां करंट नेगेटिव, इसका मतलब क्या है That current is reversing into direction, जैसे कि यहां कभी पहले चार्जेस यहां और फिर चार्जेस यहां. तो जब पहले चार्ज फ्लो यहां तो करंट एक डायरेक्शन, जब चार्जेस फ्लो यहां तो करंट रिवर्स डिटो डायरेक्शन, इट हैज रिवर्स डिटो डायरेक्शन. तो यहां ऐसी है. तो बता नेट चार्ज क्या, वट इज नेट चार्ज फ्रॉम 0 to 2 t seconds नेट चार्ज थ्रो एनी क्रॉस सेक्शन आप कंडक्ट करो, जीरो आएगी. 0 to 2 t seconds क्या आएगी, जीरो. क्यों जीरो, क्योंकि मान लो कि ये 100 कूलम्स है, जैसे कि पहले वाले क्वेश्चन, तो 100 कूलम्स यहां 0 to this time, that's half time, t by 2, and next t by 2 to t, minus 100 coulombs, वो तो वापस आई. तो net charge क्या है through any cross section, that is zero. So what is the net amount of charge crossing through any cross section of a conductor in an alternating current in a time period in one full cycle, क्या हुआ zero, zero without using pen. अच्छा ये क्वेश्चन के भी इस क्वेश्चन बनाएंगे, करेंगे साफ, ये दिखाएंगे, ये ऑल्टरनेटिंग करंट में बेटा ऐसे दिखाएंगे वही. तो नेट चार्ज क्या है, व्हाट इज क्यू नेट हियर, क्यू नेट फ्रॉम कहां से कहां तक जीरो, लेकिन कहां से कहां तक फ्रॉम 0 to 2, क्योंकि टाइम का होना बहुत 0 to 2 दैट इज ओवर ए फुल साइकिल, ओवर ए फुल साइकिल, लेकिन ओवर ए हाफ साइकिल सपोज ये 100 कूलम एंड ओवर अनदर हाफ इट इज -100, क्योंकि रिवर्स डायरेक्शन. लेकिन नेट चार्ज क्या है, क्योंकि पहले यहां 100 फिर नेक्स्ट में यहां वापस 100, ऑल्टरनेट करंट हुई, ऑल्टरनेट चार्ज हुई, डायरेक्शन चेंज हुई, तो नेट चार्ज क्या हुआ इन ए फुल साइकिल, दैट इज जीरो. लेकिन हाफ साइकिल के लिए जीरो नहीं है, हाफ साइकिल के लिए वहां निकालनी होती है एवरेज करंट और एवरेज चार्ज भी. ओके वेरी नाइस, हाँ आई बात समझ में. करेंगे साहब बेटा, कर लो सर साफ ही, मजा आया बहुत मजा आया. देखो बेटा क्या है, अब दिखाएंगे थोड़ा एक और ग्राफ दिखाएंगे ताकि आपको मजा आएगा. देखो बेटा क्या है,
क्वेश्चन नंबर ये है कि क्वेश्चन नंबर फोर्थ बेटा आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन, देखो बेटे क्या है, अच्छा सा क्वेश्चन ये भी, अगर ये है करंट ऐसे, ये सेमी सर्कल ले लिया, ये सेमी सर्कल ले लिया, ये सेमी सर्कल है, ये सेमी सर्कल, मान लीजिए कि यहां ये 10 सेकंड है, यहां ये 5 सेकंड है, और बेटा यहां एंड सो ऑन 15 सेकंड्स, दिस हियर टाइम इज इन सेकंड, टाइम इज इन सेकंड, 50 सेकंड, हियर इट इज इन 10 सेकंड। तो बेटे देख लो कि यहां बेटे ये जो है ना, यहां यहां देख लो बेटा, ये यहां से 5 5 है, यहां यहां 5 है, 5 एम्पियर्स, एम्पियर्स आई इज इन एम्पियर्स, एंड हियर आई इज इन माइनस एम्पियर्स, आई इज एम्पियर्स लेकिन नेगेटिव है, यहां भी आई एम्पियर में है लेकिन यहां क्या है, ये नेगेटिव, ये क्या है बेटा, पॉजिटिव, और ये बेटे है ओरिजिन, ओरिजिन तो ये नहीं है क्योंकि टाइम इज ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है, लेकिन यहां 5 सेकंड्स है, ओके वेरी नाइस। अब क्या निकल रहा है, इफ करंट इज फ्लोइंग, इफ करंट थ्रू ए कंडक्टर इज फ्लोइंग लाइक दिस, इफ करंट इज प्लॉटेड इन ए कंडक्टर, इफ करंट इज इन ए वायर, इफ करंट इन ए वायर इज प्लॉटेड इन ए वायर इज प्लॉटेड एज शोन इन फिगर, इज प्लॉटेड एज शोन इन फिगर, एज शोन इन किसमें बेटा, फिगर में, देन फाइंड क्या, क्यू नेट, then find Q net, कहां से कहां था, Q net from 0 to 10 seconds, from कहां से 0 to 10 seconds, ये हमारा question, अब आएगा आपको, हाँ सर बिल्कुल, ये कुछ भी नहीं है, क्यों, क्योंकि हम जानते हैं कि area under IT graph gives charge, area under IT graph क्या देगा, charge, देखो बेटा, तो इसका solution ऐसे आएगा, solution इसका ऐसे है, solution, देखो बेटा, solution इसका, Q net is area of this is semicircle. Yes, semicircular part. This is semicircle here. Semicircle. Half of the circle. Semicircle means half of the circle. जिसका radius यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, 5. और यहाँ से यहाँ तक भी कितना होगा, 5. ठीक है ना? Q net किसके किसके बराबर है? Area of semicircle. Area of semicircle. तो area of semicircle क्या होगा बेटा? सेमी सर्कल सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है पाई आर, लेकिन सेमी सर्कल क्या होगा, सेमी सर्कल का होगा ए बाई टू, पाई बाई टू आर स्क्वायर, तो यहां लिखेंगे पाई बाई टू, आर कितने हैं, ये यहां से यहां तक आर कंसिडर किया जाएगा, आर यहां से क्योंकि 5 सेकंड 10 सेकंड, यहां से यहां तक कितने हैं, 5 5, तो लिखेंगे 5 सेकंड इंटू रेडियस, यहां रेडियस क्योंकि आर इंटू आर, आर इंटू आर, आर स्क्वायर, आर इंटू आर, आर स्क्वायर, ये आर और ये आर, यहां ये आर सेकंड में है लेकिन ये आर एम्पियर में, यहां देखो बेटा क्या है, ओके वेरी नाइस, 5 सेकंड इंटू आर, आर इंटू आर, आर स्क्वायर, यहां 5 एम्पियर, तो कितना आएगा बेटा, तो 25 इंटू 2 सेकंड इंटू एम्पियर, तो ये आएगा 25 बाई, नहीं नहीं ये पाई बाई टू है बेटा, यहां ये 25 पाई बाई टू सेकंड एरिया, तो 25 पाई बाई टू कूलम, कितनी नेट चार्ज है, कितनी नेट चार्ज, 25 बाई टू कूलम, इसमें किसी अगर ये ऐसी ग्राफ है तो किसी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन में कितनी चार्ज क्यू नेट कितनी पास हो जाएगी, दैट इज 25 बाई टू पाई कूलम, लेकिन कितनी टाइम है, 0 to 10 seconds, 0 to 10 सेकंड में कितनी चार्ज पास हो जाएगी थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ ए कंडक्टर, 25 बाई 2 पाई कूलम, बट वेन करंट इज प्लॉटेड इन दिस वायर, इन दिस वायर, इन दिस कंडक्टर लाइक दिस विद रेस्पेक्ट टू टाइम, आई बात समझ में, हाँ सर बहुत आसान, पाई आर स्क्वायर क्या है, पाई आर स्क्वायर एक्चुअली है पाई आर इंटू आर, एक आर मैंने ये नहीं लिया, एक आर मैंने ये, ये आर है सेकंड में और ये आर है एम्पियर में, तो 25 बाई 25 पाई बाई 2 सेकंड एंड दैट एरिया इंक्लूड बाय दिस सेमीसर्कल विद टाइम एक्सिस विल गिव नेट चार्ज क्रॉसिंग थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ द कंडक्टर, अगर मैं इसको बनाऊंगा मॉडिफाई करूंगा, लिख लिया आपने बेटा, लिख लो लिख लो जल्दी लिख लो जल्दी लिख लो लिख लो जल्दी, ओके वेरी नाइस, आप इसको बढ़ाएंगे थोड़ा बढ़ाएंगे, देखो बेटा लिख लिया, ये याद रखो कितनी है चार्ज, ये समझ लिया 25 बाई 2, लेकिन 0 to 10 सेकंड, देखो बेटा ये साफ है, सी नाउ अगर इसी क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, देखो बेटा क्या, इसी क्वेश्चन में इसको बढ़ाएंगे थोड़ा, मॉडिफाई करेंगे इस क्वेश्चन को, अगर करंट यहां देखो बेटा ये 10 5 10 15 और यहां लिखेंगे बेटा 20 सेकंड, मान लीजिए कि यहां एक और क्वेश्चन बनाएंगे, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 यही क्वेश्चन लेकिन मॉडिफाई करेंगे, अब यहां सेमी सर्कुलर पाथ ऐसी है बेटा, यहां
यहां, लेकिन बेटा यहां ये माइनस फाइव है, माइनस फाइव है। तो बताइए नेट चार्ज क्या होगी, थ्रो एरिया का जीरो होगी। क्यों? जितनी चार्ज एक साइड में प्रयास हो रहे, एक एक इतनी चार्ज दूसरे इसी क्रॉस सेक्शन में वापस आ रहे हैं नेक्स्ट सेकंड नेक्स्ट टाइम में। देखो बेटा क्या है, देखो सीधे ये यहां मैंने लिखा बेटा ये 10 सेकंड है, यहाँ 10 सेकंड, ओके बेटा यहाँ ये 15 सेकंड है, 15 सेकंड, और बेटा यहाँ ये 20 सेकंड है, 20 सेकंड, ये टाइम इन सेकंड्स, ओके वेरी नाइस। यहाँ करंट इन एम्पियर्स, यहाँ इफ करंट इज फ्लोइंग, इफ करंट इज प्लॉटेड लाइक दिस, इफ करंट इज प्लॉटेड ऐसे प्लॉट करेंगे, थ्रो ए वायर, देन फाइंड नेट चार्ज, देन फाइंड क्यू नेट, लेकिन कहां से कहां तक, फ्रॉम जीरो टू ट्वेंटी सेकंड्स, ये क्वेश्चन। देखो बेटा के आसान तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। तो एरे अंडर दिस ग्राफ ड्यूरिंग टाइम इंटरवल जीरो टू ट्वेंटी सेकंड्स विल गिव चार्ज, तो क्यू नेट किसी बार आएगी, क्यू नेट आएगी यहां बेटा, यहां इसका इस एरिया ऑफ दिस सेमी सर्कल दैट इज पॉजिटिव एंड दिस इज नेगेटिव, एरिया ऑफ ये लिखेंगे ओ ए बी, और इसको लिखेंगे बी सी डी, एरिया ऑफ सेमी सर्कल, सेमी सर्कुलर पाथ क्या लिखेंगे, सेमी सर्कुलर क्या, ओ ए बी प्लस एरिया ऑफ सेमी सर्कुलर पाथ क्या, बी सी डी। तो बेटा पहले का क्या आएगा, पाई बाई टू, क्योंकि हाफ पाई बाई टू, पाई ऑफ स्क्वायर, आर स्क्वायर क्या है, फाइव सेकेंड इंटू फाइव एम्पियर, फाइव सेकेंड इंटू फाइव एम्पियर ऊपर, प्लस इसका क्या आएगा बेटा, इसका ये है यहां, यहां बेटा यहां, यहां ये फाइव है, फाइव यहां ये फाइव था लेकिन नेगेटिव फाइव एम्पियर, लेकिन यहां से यहां तक कितना है, 15 टू 20 दैट इज 5 सेकंड, यहां से यहां तक, तो इसका क्या आएगा, 5 बाई टू 5 सेकंड इंटू माइनस 5 ए माइनस, क्योंकि यहां डायरेक्शन रिवर्स हो रही है, क्योंकि यहां देखो, तो ये किसकी वजह आएगी बेटा, देखो तो ये आएगी क्यू नेट किसकी वजह आएगी, क्यू नेट देखो बेटा क्या है, 5 इंटू 5 इज 25, पाई बाई टू सेकंड इंटू ए इज कूलम, प्लस माइनस इज माइनस, अगेन 25, पाई बाई टू इंटू सेकंड इंटू एम्पियर इज कूलम, तो ये है, एंड दिस विल बी गेट कैंसल, तो क्या आ गया जीरो, लेकिन कहां से कहां तक, जीरो टू ट्वेंटी सेकंड, देयर फोर क्या है, करंट इज क्या है यहां बेटा, ये अगर कोई कंडक्टर है, देखो बेटा क्या है, अगर पहले जीरो टू टेन सेकंड, यहां कितनी चार्ज फ्लो हुई, 25 पाई बाई टू कोलम राइट में, लेकिन नेक्स्ट 10 टू 20 सेकंड चार्ज वापस आई, कितनी आई वापस, -25/2π, तो व्हाट इज नेट चार्ज, पहले 0 टू 10 सेकंड्स क्या हुई, 25/2π कोलम, लेकिन अगले यहां से यहां तक नेक्स्ट 20 सेकंड में क्या, नेक्स्ट 10 सेकंड में क्या हुआ, 10 टू 20 दैट इज नेक्स्ट 10 सेकंड्स, 10 टू 20 दैट इज नेक्स्ट 10 सेकंड्स में क्या हो गई, नेक्स्ट 10 सेकंड बेटा, ये यहां चार्ज वापस का मतलब है नेगेटिव, तो ज्यूरिंग 0 टू 20 कितनी आ गई, जीरो, क्यों जीरो, क्योंकि पहले सेकंड में +25 और नेक्स्ट 20 सेकंड में -25, तो क्या आ गई, नेट 0 टू 20 क्या आ गई इसमें, जीरो, कि पहले देखो बेटा पहले 10 सेकंड में 25 पाई बाई टू सेकंड यहां, लेकिन नेक्स्ट 10 सेकंड में वापस वही -25/2π सेकंड, तो नेट चार्ज क्या आ गई, 0 टू 20 सेकंड, दैट इज जीरो, ये ऑल्टरनेटिंग करंट में हो रहा है ऐसे, ओके वेरी नाइस, विशिंग यू ऑल द बेस्ट ऑफ लक, इसके साथ ही मैंने ये टॉपिक कंप्लीट किया।